Attention please. Welcome to the High Quality Sound Check. इस प्रस्तुति में उच्च बेस है। आवाज की तीव्रता आपके कानों पर भारी असर डाल सकती है। कृपया सावधान रहे। धन्यवाद। सबसे पहले बेस चेक करेंगे। प्लीज चेक द बेस। क्या बात है, बेस चेक कंप्लीट। अब हम वोकल चेक करेंगे। प्लीज चेक हाई फ्रीक्वेंसी। चलिए ऐसी पागल पवन मैं क्या करूं। वोकल चेक कंप्लीट। अब हम वो बीट चेक करने वाले हैं जिसका आप सबको बेसब्री से इंतजार है। इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? जितना भी कमा लेता हूं खुश हूं। 2 रोटी के साथ पब्लिक का प्यार मिल जाता है, इससे ज्यादा एक कलाकार को और क्या चाहिए। डीजे पंकज सीके भाई। साथी रे मर के भी मुझको चाहेगा दिल, तुझे ही दिल थाम कर बैठिए क्योंकि अब पंकज डीजे चंदन क्यारी का भयानक बेस गिरने वाला है। ये सारा सिर्फ बातों का खेल है। देखो इसे, लड़ने की बात की तो कैसे ढीला पड़ गया। डीजे पंकज सीके भाई।
आराम कर बैठिए, क्योंकि अब पंकज डीजे चंदन क्यारी का भयानक बेस गिरने वाला है।